Today I am going to explain the poem The Laughing Song. The Laughing Song is a poem and also a song. It is written by William Blake. So before I want to tell you in Hindi, but before explaining Hindi, I want to tell you something more about this poem. This poem celebrates merriment in various forms. It begins with the laughter of nature. The woods, stream, air, hills, and meadow are said to laugh simply by existing. Then the poem shifts to the laughter of grasshoppers, then of the girls Mary, Susan, and Emily. Finally, the poem describes the laughter of birds. Near the table, which table? Where William Blake was sitting with his listeners, sat by the speaker and his listener, and it closes with an invitation to this same listener to join in the laughter of the world around him. तो आइए अब इसको हिंदी में ट्रांसलेट कर लेते हैं. When the green woods laugh. Green woods means हरे जंगल. woods होता जंगल. When the green woods laugh, जब हरे जंगल हंसते हैं, with the voice of joy, खुशी की आवाज़ के साथ, and the dimpling stream runs laughing by. और जब डिम्पलिंग स्ट्रीम मीन्स यहाँ पे डिम्पलिंग का जो मतलब आया है कि जब पानी बहता है तो स्ट्रीम के ऊपर जो हल्की हल्की लहरें होती हैं, वो डिम्पल से तुलना की है कवि ने. जब कोई हंसता है तो किसी किसी बच्चे के मुंह पे डिम्पल पड़ जाते हैं, हल्का सा गड्ढा हो जाता है. तो इसकी तुलना पर्सनिफिकेशन यहाँ पे की गई है कवि के द्वारा. कवि कह रहा है कि जिस प्रकार से बच्चा हंसता है उसके मुंह पे डिम्पल पड़ जाता है, वो बड़ा अच्छा लगता है. इस प्रकार से जो नदी है स्ट्रीम को कवि ने बताया है यहाँ पे. एंड द डिम्पलिंग स्ट्रीम रन्स लाफिंग बाय, हंसते हुए डिम्पलिंग स्ट्रीम चलती है. व्हेन द एयर डज लाफ, जब हवा चलती है हंसते हुए, विद आवर मैरी विट, तो हमें बड़ी खुशी मिलती है, हमें बड़ा अच्छा लगता है, हम भी हंसते हैं. एंड द ग्रीन हिल लाफ्स, और हरी जो पहाड़ियाँ हैं वे हंसती हैं, विद द नॉइज ऑफ इट, इसकी आवाज़ करते हुए, हंसी की आवाज़ करते हुए. जो हरी पहाड़ियाँ हैं, जो हरियाली है, पहाड़ों में बिल्कुल हरियाली जब हो जाती है तो बड़ी सुंदर लगती है, बड़ा अच्छा लगता है. व्हेन द मिडोज लाफ, जब हरे घास के मैदान हंसते हैं, विद लाइवली ग्रीन, लेवली ग्रीन होता है हरे भरे हुए, मीन्स घास के मैदान भी होते हैं, मिडोज होते हैं जिसमें बड़े पेड़ नहीं होते हैं, हरी सॉफ्ट जो घास है वो होती है. तो वो कह रहे हैं कभी इसमें, व्हेन द मिडोज लाफ, जब हरे घास के मैदान हंसते हैं, विद लीवली ग्रीन, हरियाली से जीवित हो करके. एंड द ग्रास ओपर, जो टीडे होते हैं ग्रास ओपर, लाफ्स, वो हंसते हैं. इन द मैरी सीन, ये हंसी के जो पल होते हैं, ये दृश्य होते, नज़ारे होते हैं, क्योंकि चारों तरफ जब हरियाली होती है तो उनको भी खाने के लिए उनकी भी फुल मौज मस्ती होती है. ग्रास ऊपर्स भी वहाँ खूब मस्ती करते हैं और हंसते हैं, एंजॉय करते हैं. व्हेन मैरी एंड सुसान एंड एमिली, ये तीन लड़कियां हैं, जब मैरी, सुसान और एमिली, विद देयर स्वीट राउंड माउथ सिंग हा हा ही, जब मैरी, सुसान और एमिली विद देयर स्वीट राउंड माउथ, गोल गोल चेहरों से हंसते हुए गाती हैं वो गाना हा हा ही. हा हा ही, लास्ट में जो ही आया है ये लाइन को मैच करने के लिए, गाने की रिदम बनाने के लिए. कवि ने एक्चुअल में, जो विलियम ब्लेक जो कवि है, इसने ये गाना गाकर सुनाया था अपने लिसनर्स को, और उसी को हम एक्सप्लेन कर रहे हैं. वो पोएम लिख दी गई है, पोएम के रूप में आप यहाँ देख पा रहे हैं इसे. व्हेन द पेंटेड बर्ड्स लाफ इन द शेड, अब इसमें व्हेन, जब, द पेंटेड बर्ड्स क्या हुआ, रंग किए हुए पक्षी, रंगे हुए पक्षी मीन्स बहुत कलरफुल, बहुत अच्छे रंगीन पक्षी. अब पेंटेड लिखा हुआ है, पेंट किसके द्वारा किया, यहाँ पे डायरेक्ट इशारा जो है कवि का वो भगवान की तरफ है, गॉड की तरफ, कि गॉड के द्वारा जो
रंगीन जो पक्षी बनाए गए वे हंसते हैं इन द शेड, छाया में बैठकर। वो पेड़ की जो छाया है उनमें इधर उधर टहनियों में पत्तों की छाया में बैठे रहते हैं और वो हंसते हैं, गाते हैं, गुनगुनाते हैं, मस्ती करते हैं। वेयर आवर टेबल विथ चेरीज एंड नट्स इज स्प्रेड। अभी कवि कहता जहाँ पे हमारी जो टेबल है, क्योंकि ये कवि जो है जिसने ये गाना गाया था, ये गाना बना रखा है, इस पे इंग्लिश सॉन्ग भी बना हुआ है। तो वेयर आवर टेबल, कवि कह रहा जहाँ पे हमारी जो टेबल थी विथ चेरीज, वहाँ पे चेरीज थी एंड नट्स थे, ड्राई फ्रूट्स वगैरह, इज स्प्रेड, वहाँ पे फैले हुए थे और रखे हुए थे टेबल पे, और हम गाना गा रहे थे, कभी गाना गा रहा था और उसके जो लिसनर थे वो आसपास में सुन रहे थे। तो यहाँ पक्षियों को भी दर्शाया गया है इसके द्वारा कि पक्षी जिस पेड़ पर बैठे थे वहाँ आसपास में बहुत सारे फ्रूट थे, वो फ्रूट उनके लिए नट्स थे, चेरीज थी, वो एंजॉय कर रहे थे, वो गा रहे थे, मस्ती कर रहे थे। कम लाइव, आओ लाइव आते हैं, एंड बी मैरी, और खुशी मनाते हैं, एंड ज्वाइन विद मी, आओ मेरे साथ ज्वाइन करो, और आओ लाइव आके खुशी मनाते हैं, हंसते हैं, मौज मनाते हैं और गाना गाते हैं। टू सिंग द स्वीट कोरस ऑफ हा हा ही, हा हा ही जो ये है पोएम का एक तरह से टाइटल दूसरा है ये, और इसमें कोर्स जो होता है एक ग्रुप गायक का, गाने वालों का एक ग्रुप। कभी कहता आओ मेरे साथ गा लो, गुनगुना लो, ये मस्ती भरे जो हंसी के जो गीत है ये मेरे साथ गुनगुना लो। टू सिंग द स्वीट कोरस, ये मीठा जो संगीत है, आओ सभी मिलकर इसको मेरे साथ गाते हैं। हा हा ही जो ये बार बार आया है, कवि इस गाने को गा के सुना रहा था, बाद में पोएम बना दी गई थी, लिख दी गई थी। तो आपने बच्चों बड़ा मज़ा आया होगा सुन कर के और ये समझ में आ गया होगा। तो आप इसके लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू वेरी मच।